कोई भी बंदा है वो दुम्बा गोट वाटर पार्क है कि अभी परचेज कर ले और उसकी कुर्बानी तक आपके पास छोड़ दे जी। चलें ठीक है राहिल भाई, बहुत शुक्रिया बात करने का। जी चलें, थैंक यू। यहाँ पे जानवर स्टार्ट हो रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा परचेजिंग भी, ऐसा नहीं है कि जैसे रखने का मसला है, जगह नहीं है, तो यहाँ पर भाई आप उसको जो है 4 मन से सारे ऊपर ही हैं। 4 मन से ऊपर है जी, कम से कम 4 है। वालेकुम सलाम। क्या हाल है राहिल भाई, खैरियत? जी भाईजान, ये देखिए बच्चियाँ हैं माशाल्लाह। अच्छा, 4 दांतों में आते हैं, इसलिए थोड़ी डर रही है। अच्छा, लाइफ तो होगा तकरीबन 13 मन 12 मन। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हालचाल है आपको? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। भाई एक और ज़बरदस्त किस्म की वीडियो आपके लिए गया। जी हाँ, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक ऐसे कैटल फार्म में जहाँ पर भाई आपको कुर्बानी के जानवर मिलेंगे, वो भी इंतहाई मुनासिब कीमत में। और यहाँ पर भाई आने का 2-3 वजह है। ये कि अगर आप कुर्बानी का जानवर बाय करना चाह रहे हैं तो यहाँ से आपको मैं आगे चलता हूँ, जानवर भी दिखाता हूँ। खूबसूरत किस्म के जानवर आपको मिल जाएंगे। कम से कम 3.5 लाख रुपए से यहाँ पे जानवर स्टार्ट हो रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा 15 लाख 20 लाख, जिस तरह का जानवर उस तरह के उसके पैसे हैं। अच्छा, एक चीज़ ये भी है कि भाई 2 महीने की ऑफ़र भी यहाँ पर जो है ओनर ने दी हुई है। वो ऑफ़र क्या है? वो ऑफ़र ये है कि भाई अगर आप जो है आते हैं यहाँ से जानवर परचेज़ करते हैं तो 2 महीने के लिए ये जो फार्म हाउस पीछे देख रहे हैं मेरे, इसमें आप जो है स्टे भी कर सकते हैं। यानी कि 12 घंटे के लिए फार्म हाउस भी फ्री है आपको। यानी कि पिकनिक के साथ में परचेजिंग भी। ऐसा नहीं है कि जैसे मंडी में जाओ और फिर फिर मट्टी में और फिर थक के जो है ना जानवर वापस लेके आओ। नहीं, यहाँ पर आए, पीस ऑफ माइंड, यहाँ पर स्टे करें, जानवर सेलेक्ट करें। जानवर सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे पूल को एंजॉय करें, यहाँ पे फैमिली वेकेशन भी करें। ज़बरदस्त किस्म का माहौल है। और उसके बाद भाई एक चीज़ और ज़बरदस्त ऑफ़र भी यही है कि अगर आप, क्योंकि अभी कुर्बानी में टाइम है और आप चाहते हैं कि जानवर परचेज़ कर लें और आपके पास रखने का मसला है, जगह नहीं है, तो यहाँ पर भाई आप उसको जो है छोड़ सकते हैं। ठीक है, कुर्बानी तक के लिए। यानी कि जो भी फिर उसके चार्जेस होंगे पलाई के लिए, जैसे कि बाज़-औक़ात आप परचेज़ कर लेते हैं और फिर उसके बाद जो है आप उनको महीने का जो भी उसका खर्चा होगा वो देते रहें और फिर बकरा ईद के ऊपर आप उसे लेकर जा सकते हैं। फार्म हाउस आप मेरे पीछे देख सकते हैं, पीछे पूरा सिस्टम बना हुआ है, स्विमिंग पूल है, अंदर कमरे हैं, सब चीज़ें हैं। यहाँ पर आपको भाई बकरे भी मिल जाएंगे, भेड़े भी हैं, छोटे जानवर, बड़े जानवर, यानी कि पूरा कैटल फार्म है। यहाँ पर हर चीज़ आपको मिल जाएगी और इंतहाई मुनासिब कीमत में मिलेगी। तो चलिए आगे चलते हैं, आपको ज़रा मैं जानवर वगैरह दिखाता हूँ, उनके प्राइसेस वगैरह के बारे में भी बताते हैं और क्या है। यहाँ पर राहिल भाई हमारे साथ होंगे जो हमें इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देंगे। चलिए आगे चलते हैं और आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन देते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है राहिल भाई, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? तभी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह राहिल भाई, माशाल्लाह से काफी जबरदस्त खूबसूरत जानवर आपने रखे हुए हैं। जानवर है माशाल्लाह अभी अपने पास? सर हमारे पास 50 जानवर हैं माशाल्लाह। ठीक है जी जी सर। तो ये मतलब कितने 2 दांत वाले हैं, सारे तैयार हैं या क्या है? सर अल्हम्दुलिल्लाह सारे तैयार हैं। 2 से लेके 4 हैं, 2 4 2 4 यही हैं। ठीक है जी जी। 2 दांत 4 दांत। जी हाँ सर। ठीक है। अच्छा राहिल भाई, ये बताएं कि कम से कम आपके पास जो है वो कितने से जानवर शुरू हो रहा है और उसका जो है वो मैक्सिमम कितना है? सर कम से कम 3.5 लाख रुपए। कम से कम 3.5 लाख रुपए का जानवर है? जी जी सर। ठीक है। और ये इनके वजन वगैरह में क्या होंगे ये? सर वजन कम से कम 4 मन से सारे ऊपर ही हैं। 4 मन से ऊपर है? जी, कम से कम 4 है। ठीक है जी सर। राहिल भाई, इनको क्या खिलाते हैं? क्या खिला रहे हैं? वो बादाम तो नहीं खिला रहे, दूध पिला रहे हैं? वो हम देखते हैं वीडियो में, बंदा कहता है ये 2 किलो देसी घी खाता है, ये 6 किलो बादाम खाता है रोज, वो खिला रहे हैं आप? नहीं, हमारे पास ऐसा कोई इशू नहीं है सर। हाँ। हमारे पास देसी बंडा होता है, इसमें गंदम भी होती है, खली होती है, काफी सारे आइटम होते हैं। हाँ, वही खिलाते हैं माशाल्लाह। और उनको ये है कि डाल्टा हम देते हैं, अभी सीजन आ गया, गर्मियों में तेल देते हैं हम सरसों का। अच्छा जी जी। सही है। जी जी। अच्छा ये बताएं कि जैसे अभी कोई बंदा आपसे, क्योंकि अभी तो कुर्बानी में टाइम है, जी जी, तो कोई बंदा आके कहता है कि यार अभी मैं खरीद लेता हूँ, लेकिन उनके पास बाज़ लोगों के पास जगह नहीं होती ना, रिहाइश नहीं होती है रखने की, जी तो जी, उसका क्या प्रोसेस है, क्या तरीकाकार है? हाँ आ जाएं, भले जानवर अपना बुक कराएं। हाँ वो कुर्बानी से पहले 10 दिन 8 दिन जब दिल करे अपना ले जाएं, मसला नहीं है। ठीक है। हम यानी इनका पाल लेंगे इंशाल्लाह ताला। पलाई के लिए आपके पास छोड़ दें? बिल्कुल छोड़ दें। ठीक है, और उसका फिर खर्चा लोगे ना? जी जी, वो तो खर्चा लेंगे, जाहिर बात है। ठीक है। जी हाँ। ठीक है, यानी कि मतलब बंदा ये है कि अभी परचेज कर ले और उस पर कुर्बानी तक आपके पास छोड़ दें, जो महीने का उसका खर्चा होगा वो देता रहे और कुर्बानी के बाद, कुर्बानी के करीब आके आपसे ले लें, बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है। और 3.5 लाख से स्टार्ट हो रहा है, तो मैक्सिमम कितने का जानवर है आपके पास? सर 6.5 लाख, और बड़े से बड़ा जो हमारे पास है 20 लाख रुपए वाला। अच्छा जी भाईजान, ये देखिए बच्चियां हैं माशाल्लाह। अच्छा, 4 दांतों में। अच्छा जी जी, अपनी माशाल्लाह देसी पलाई पे पली हुई है। अच्छा। हाँ, ये है कि बाहर के बंदे थोड़े कम आते हैं, इसलिए थोड़ी डर रही है। अच्छा, दांत तो दिखाएं इसके। जी जी, आपको दांत दिखाते।
दिख रहे नहीं दिख रहे, चले चले ठीक है, बस रहने दे। अच्छा जी जी माशा। अच्छा राहिल भाई इसका कितना वजन होगा? इसका तकरीबन 8.5-9 मन है 8-9 गोश्त मन है। में। लाइफ तो होगा तकरीबन 13 मन 12 मन। अच्छा जी हाँ। अच्छा जी जी। ठीक है, उसके बाद? ये सामने बच्चिया है, ठीक है। ये 6 दांतों में है। अच्छा जी हाँ। सही। ये अपने माशाल्लाह सारे अपने ही यहाँ के पले हुए हैं देसी वनडे पे। ठीक है। और ये हमारा सबसे बड़ा जानवर हमारा ये खड़ा हुआ है। अच्छा जी हाँ, ये है 6 दांतों में। 6 दांतों में। जी जी। सही। इसका कितना वजन? तो ठीक ठाक माशाल्लाह से जी वजनी जी। लग ये रहा है। तो इसका 10 मन है, वैसे तो जिंदा 20 मन हो जाएगा। अच्छा जी जी माशाल्लाह। ये जी जी चले ये क्या गुस्से वाले हैं ठीक क्या? है। इनको अलग खड़ा किया हुआ है? हाँ ये थोड़े करौटे हैं थोड़ा जो ना। अच्छा जी जी। और सामने ये हैं, ये भी आप देख लें, ये 2 दांत बच्चा है। ये और किधर ये से आ हमने गए? दुम्बे माशाल्लाह पाले हुए हैं अपने। अच्छा दुम्बे भी आपको मिल सकते हैं यहाँ से, जो ना बकरे भी। सही है। जी जी। अबे ये तो इसका वो चारा चोरी कर रहा है। हाँ ये तो बस घूमते रहते हैं सारा हैं? दिन माशाल्लाह। ये वाला भी माशाल्लाह कद में जी जी। जबरदस्त है। ये ब्राह्मण क्रॉस है माशाल्लाह। अच्छा जी जी। सही है। तो बकरे वगैरह भी आपने रखे हुए हैं? जी जी रखे दुम्बे हैं। भी हैं? दुम्बे भी है जी। भेड़े हैं? क्या बोलते हैं इसको? जी जी जी। बेड़ी बोलते हैं, दुम्बे बोलते हैं, बेड़े। सही है। ये देखें भाई, यहाँ पे आपको दुम्बे, बेड़े, बकरे, ये सब कुछ मिलेगा यहाँ पे। ये पूरा फॉर्म है भाई, यहाँ पे आप फॉर्म भी है और उसके अलावा कैटल फॉर्म भी है। दूसरी साइड भी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जानवर हैं। ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये देखें सही थोड़ा। सर ये चलिए देखो आपको माशाल्लाह चलते। देसी बच्चा है हाँ और 4 दांतों पे है माशाल्लाह। सही। खूबसूरत और अच्छा पला हुआ है, आप देख लें माशाल्लाह। पीछे से भी घुमा के देखा है इनको। मैं है तो अच्छा माशाल्लाह। जी हाँ। वीआईपी। सही। 4 दांत में? जी जी सर ये 4 कितने दांत का ये? सर ये इसके हम जो ना 5.5 मांग रहे हैं। इसके 5.5 मांग रहे हैं? जी हाँ। ठीक है चलें ठीक है। हाँ। जी जी। अच्छा यहाँ पे आने का क्या है राब्ता नंबर? आपसे कोई राब्ता करना चाहे, यहाँ को लोकेशन आपको किस तरह आएगा बंदा? आप मेरा नंबर लिख लो 0308 24 71 996। ठीक है। राहिल नाम है मेरा। कोई भी अगर आए इस नंबर पे कांटेक्ट कर ले, व्हाट्सएप भी है हाँ और कॉल भी कर सकता है, जो है ठीक व्हाट्सएप है। भी कांटेक्ट कर सकता है और कॉल भी कर सकता है। अच्छा राहिल भाई, यहाँ पर जरा नंबर पहुँचने की लोकेशन जरा गाइड करेंगे, कोई बंदा आसानी से यहाँ पर पहुँच जाए। जी, लोकेशन यहाँ की है दम्बा गोट वाटर पार्क मेन। ठीक है। वहाँ से आप जो है लोकेशन ऑन कर जाएंगे, सीधा इंशाल्लाह हमारे फार्म पे आ जाएगी। जो तो कोई भी बंदा है वो दुम्बा गोट वाटर पार्क की लोकेशन डाले, यहाँ आ जाएगा? यहाँ आ जाएगा जी। मेमन गोट हो गया, दम्बा गोट हो गया, वाटर पार्क हो गया, 3 लोकेशन है यहाँ की। हाँ बीच में हमें। ठीक है। जी हाँ। चलें ठीक है।